नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं एक नया वीडियो लेके आया हूँ। तो ये एक SSD मैंने मंगवाई थी, जिसका मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाई थी। ये उस समय ऑफ़र चल रहा था, मुझे मात्र 1600 रुपये की पड़ी थी। तो मैंने लैपटॉप के लिए मंगवाई हुई है। तो इसको आइए लैपटॉप में लगा के देखते हैं कि कैसे लगाते हैं इसको, और इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो करते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ इस तरह का बॉक्स है। कंसिस्टेंस ये यहाँ पे 2.5 इंच है। ये SATA 3 है। 6GB SSD लगी है। 6Gbps स्पीड है इसकी, और ये 5 ईयर वारंटी यहाँ पे मेंशन है, ये देखिए। और कुछ साइड का कुछ ऐसा है। और इसकी ये बहुत अच्छी बात है कि ये जो है हमारे यहाँ दिल्ली की कंपनी का है। कंसिस्टेंट जो है हमारी दिल्ली की कंपनी है। बाकी ये मैन्युफैक्चर तो चाइना में ही होता है। तो आइए इसको खोल लेते हैं। तो बाकी देखिए, और इसमें सिर्फ SSD आता है, बाकी यूज़र मैनुअल वगैरह कुछ नहीं है इसमें। तो इसको निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह की है, और ये सितंबर 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है इसकी। और ये सीरियल नंबर इसका यहाँ पे है, ये मॉडल नंबर है। कुछ इस तरह से है ये। तो आइए फिर इसको इस लैपटॉप में लगा के आपको दिखाते हैं, देखते हैं इसकी कितनी स्पीड है, कैसे क्या है। तो दोस्तों, हम SSD लगाने के लिए सबसे पहले ये हार्ड डिस्क है हमारी। तो इसको निकालने के लिए ये 2 पेज खोल लेते हैं। ये 2 पेज इनको हम गीला कर लेते हैं। और इसको खोल लेते हैं। ये निकाल लेते हैं। इसको निकालने के लिए यहाँ से ये जो दिया हुआ रिबन, इसको खींचेंगे। ना निकले तो हल्का सा यहाँ से दबा के इसे निकाल लेंगे। तो ये इसमें जो है हार्ड डिस्क लगी हुई है Hitachi की। तो इसको SSD निकालने के लिए, SSD लगाने के लिए इसमें ये जो लगा होता है, ये हमको ज़रूरत पड़ेगी। आइए मैं दिखाता हूँ दोनों को कंपेयर करके। तो ये देखिए, अगर दोनों को हम कंपेयर करें तो ये साइज में देखिए ये ऐसी है। बस थोड़ी सी थिकनेस जो है SSD की कम है और हार्ड डिस्क की ज़्यादा है। ये तो इसको लगाने के लिए सबसे पहले हम लोगों को इसको जो है इसमें इंसर्ट करना पड़ेगा। तो ये कुछ इस तरह से लग गई है इसमें। अब इसको हमको यहाँ पे पहले इस साइड का लगा के यहाँ पे ऐसे बैठा देना है। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से इसमें फिट हो गई। और ये एक बात और बताना चाहता हूँ, SSD लगाने के 2 तरीके होते हैं। एक तो ये हो गया, आप हार्ड डिस्क निकाल के लगा सकते हैं। दूसरा ये तरीका है, जो DVD राइटर अगर आपका ख़राब हो तो इसको निकाल के एक इसका केस आता है, उसमें SSD लगा सकते हैं। SSD या तो उसमें लगा सकते हैं, या तो ये हार्ड डिस्क जो होती है वो इसमें लगा दिए, SSD इसमें लगा दीजिए। तो आइए फिर से इसको बंद कर देते हैं और ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करके फिर इसको दिखाते हैं। ये 256 GB है, इसमें दिखाते हैं सिस्टम में कितना हमको दिखाता है। तो इसको हम बंद कर लेते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि हमने विंडोज़ इंस्टॉल कर ली है, तो आइए दिखाते हैं हम लोग इसकी हार्ड डिस्क की प्रॉपर्टीज़ में जाके कि कितना हमको स्पेस मिलता है। तो ये 256 SSD थी, 256 GB, जिसमें से 238 GB मिला हुआ है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। थैंक यू।